चलिए जानते हैं मोबाइल फोन की कुछ झूठी अफवाहों के बारे में। नंबर 1, कई बार आपने सुना होगा कि आपका मोबाइल फोन जिस कंपनी का है उसी कंपनी का चार्जर इस्तेमाल करें, नहीं तो आपका फोन खराब हो जाएगा। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप किसी भी कंपनी के चार्जर से मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं। बस आपको देखना ये होगा कि आपके फोन को जितनी पावर मिलनी चाहिए जिसे उतनी ओरिजिनल चार्जर से मिलती थी। नंबर 2, आपने देखा होगा कि अगर किसी फोन की बैटरी खराब हो जाए तो लोग उसी कंपनी की बैटरी खरीदते हैं ताकि वो उनके मोबाइल फोन में अच्छी चले। ये सही है, लेकिन अगर आप किसी दूसरी अच्छी कंपनी की भी बैटरी भी इस्तेमाल करोगे तो भी आपका फोन उसी तरीके से काम करेगा। बस आपको ये देखना है कि बैटरी नकली ना हो। नंबर 3, जिसके मोबाइल में जितना ज्यादा मेगापिक्सल का कैमरा होगा उसकी फोटो क्वालिटी उतनी अच्छी होगी। ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि फोटो की क्वालिटी सिर्फ मेगापिक्सल पर नहीं बल्कि मोबाइल कैमरा के लेंस पर निर्भर करती है कि आपके फोन में कितना अच्छा लेंस का उपयोग किया गया है। नंबर 4, अगर